बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मर्ज़ और होम्योपैथिक मेडिसिन पर बात करेंगे वो मर्ज़ है वीजिंग। इसका मतलब होता है कि सांस के अंदर सीटी की आवाज़ों का बजना। हम इनके अलामात और वजूहात पर बात करेंगे और बाद में आपको बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन भी बताएंगे। हम वीजिंग साउंड की वीडियो को डिस्क्राइब करते हैं। दिस वीजिंग साउंड कैन बी इजीली क्योर्ड बाय होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। इसको हम होम्योपैथिक अद्वियात से बड़ी आसानी से हल कर सकते हैं। यहाँ पे समझ लीजिएगा वीजिंग साउंड का मतलब होता है सांस के अंदर सीटियों का बजना। इट इज़ अ पेनफुल डिजीज़ एंड इरिटेटिंग कंडीशन। ये एक बहुत ही तकलीफदेह बीमारी और बेचैन कर देने वाली सूरत हाल है। इट कैन अफेक्ट फ्रॉम चिल्ड्रन थ्रू एडल्ट, और इससे मुतासर होते हैं बच्चे भी और बड़े भी, यानी कि दोनों अफराद जो है, बच्चों से लेकर बड़ों तक ये बीमारी मुतासर करती है। What is whizzing sound? Whizzing sound क्या है? It means shrill whistles and coarse sounds, यानी कि खड़खड़ाने वाली आवाज़ें जब आपके सांस में आना शुरू हो जाती हैं तो इसका मतलब है कि whizzing साउंड आ रहा है। अब ये किन वजूहात से आ रहा होता है उसको हम तफसील से इस वीडियो में पढ़ेंगे। योर एयरवेज आर समटाइम पार्शली ब्लॉक्ड। बाज़ दफ़ा आपकी सांस की नाली जो है वो थोड़ी बहुत ब्लॉक्ड हो जाती है या फिर मुकम्मल ब्लॉक्ड हो जाती है, जिसकी वजह से ये whizzing साउंड बनना शुरू हो जाता है। हम अगली स्लाइड्स में इसको तफसील से स्टडी करते हैं। रेजिंग्स ऑफ वेजिंग साउंड, यानी कि जो वजूहात हैं वेजिंग साउंड्स के या ब्लॉक नोज के, उनमें नंबर 1 जो है वह एलर्जिक रिएक्शंस हैं कि जब आपको कोई एलर्जी हो जाती है जिसकी वजह से आपके सामने ये वेजिंग साउंड का मसला आता है। अ कोल्ड, ठंड लग जाती है यानी कि सीना जकड़ जाता है तो भी आपके सांस में सीटी बजने की आवाज़ें शुरू हो जाती हैं। ब्रोंकाइटिस, यानी कि आपको सांस की नाली का इन्फेक्शन हो जाता है या जिसको हम टीबी के इब्तदाई अमराज में से शुमार करते हैं, तो भी आपके आवाज़ में आपके सांस के अंदर आवाज़ आना शुरू हो जाती है। इट इज़ ऑल्सो द सिम्टम ऑफ एस्थमा, नमोनिया एंड हार्ट फेलियर। ये दमा, नमोनिया और हार्ट फेलियर की वजूहात की वजह से भी आपके सांस के अंदर सीटी बजने की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। इसको सीना चलना भी कहते हैं। अमूमन जब आप सांस को बाहर निकालते हैं उस वक्त आपके सांस के साथ सीटी बजने की आवाज़ आती है। अमूमन इस मर्ज़ में बच्चे बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं, मगर सांस में रुकावट की वजह से यह मर्ज़ पैदा होता है जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पैदा करता है। तो व्हीजिंग साउंड एक छोटा मामला नहीं बल्कि एक ऐसी बीमारी है जो बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा मुतासर और तंग करती है। What is whizzing sound? Whizzing is the shrill, coarse whistling, rattling sound. It happens when your airways are half or full blocked. आपके सांस में जब खड़खड़ाने की आवाज़ आना शुरू हो जाए, सीटी बजने की आवाज़ आना शुरू हो जाए, तो ये इस वजह से कि आपकी सांस की नालियाँ आधी या मुकम्मल तौर पर ब्लॉक्ड हो गई हैं और नैरोड या सिकुड़ गई हैं। इट यूजुअली हैपन्स व्हेन योर ब्रेथ एक्सेल्स आउट। ये अमूमन उस वक्त होता है जब आप सांस को बाहर निकालते हैं। समटाइम इट इज़ अ रिएक्शन ऑफ डस्ट एलर्जी। ज़्यादातर ये डस्ट एलर्जी का रिएक्शन होता है जिसकी वजह से आपको ये सारी अलामात महसूस हो रही होती हैं। द साउंड्स ऑफ व्हीजिंग इंक्रीज एंड डिक्रीज्ड। बाज़ दफ़ा आपके सांस में जो है सीटी बजने की आवाज़ जो है वो बढ़ जाती है और कम हो जाती है। दैट हाउ मच योर एयरवेज आर ब्लॉक्ड। इससे अंदाज़ा होता है कि आपकी सांस की नालियाँ कितनी ज़्यादा ब्लॉक हैं या अनब्लॉक हैं या खुली हुई हैं। तो साउंड हमें यह बता देता है आवाज़ कि कितना ज़्यादा आपकी सांस की नालियाँ बंद या खुली हुई हैं। नैरोइंग द अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम जनरेट हॉर्सर साउंड। अगर आपका ऊपर का हिस्सा यानी कि नाक, नथना, यहाँ पे आपकी नालियों में मसला है तो आपको जो है इस तरह की आवाज़ महसूस होगी कि जैसे आपके सांस में घोड़े के बैठने की या घोड़े जैसी आवाज़ें हल्की हल्की महसूस होना शुरू हो जाएंगी। नैरोइंग द लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम जनरेट्स और म्यूजिकल टून। लेकिन आपके अंदर के फेफड़ों का अगर रगें कम हो रही हैं, महदूद हो रही हैं, ब्लॉक हो रही हैं, तो आपको म्यूजिकल टून जैसी आवाज़ अपने सांस में महसूस होगी। हाउ मच इज़ कॉमन दिस व्हीजिंग साउंड? ये कितनी ज़्यादा कॉमन है? इट इज़ मोस्टली कॉमन इन चिल्ड्रन बट ऑल्सो इन एडल्ट्स। ज़्यादातर ये बच्चों को मुतासर करती है लेकिन बड़ों में भी ये बीमारी पाई जाती है। इट इज़ ए स्टार्टिंग साउंड ऑफ एज़मा और लंग्स इन्फेक्शन। जब आपके सांस में सीटी बजने की आवाज़ आना शुरू हो जाए तो इसका मतलब ये कि आप दमे के मरीज़ होने जा रहे हैं या आपके लंग्स में जो इन्फेक्शन है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो इसलिए इसको होम्योपैथिक मेडिसिन से ट्रीटमेंट कराना बहुत ज़रूरी है, जो आपको इस वीडियो के आखिर में बता दी जाएंगी। इट शुड बी ट्रीटेड एज सुन एज पॉसिबल। इसको जल्द अज जल्द ट्रीट करना चाहिए होम्योपैथिक मेडिसिन के ज़रिए। एंड ऑब्स्ट्रक्शन, ब्लॉकेज और नैरोइंग ऑफ द स्मॉल ब्रोंकाइटल ट्यूब्स, यानी कि रुकावट जब होती है और ब्लॉकेज होती है आपके ब्रोंकल ट्यूब्स के अंदर, यानी कि जो सांस की नालियाँ हैं, उसकी वजह से भी व्हीजिंग साउंड बनता है। इन योर चेस्ट यूजुअली कॉजिंग व्हीजिंग। जब आपकी सांस की नाली में रुकावट पैदा होगी या वो सिकुड़ेंगी तो आपको जो है सीने के अंदर व्हीजिंग साउंड महसूस होना शुरू हो जाएगा।
Bronchial tubes are the tubes in the lungs that allows air to pass in and out of the lungs. They are also known as ब्रोंकाई और एयरवेज, यानी सांस की नालियों की ट्यूब जब छोटी होती हैं, सिकुड़ती हैं या उसमें ब्लॉकेज या रुकावट आती है तो इस तरह का मर्ज आपको पैदा होता है कि आपको सीने में और सांस में जो है सीटी बजने की आवाज़ सुनाई देना शुरू हो जाती है। This cause range from chronic but manageable conditions like asthma to serious condition like हार्ट फेलियर, यानी कि ये मसला अगर आप इसको ट्रीट नहीं करते तो ये क्रॉनिक हो जाएगा, लेकिन मैनेजेबल होगा, यानी आप उसको इलाज कर सकते हैं अगर वो एस्मा के अंदर चला जाता है। लेकिन अगर आप इलाज नहीं करेंगे तो फिर दमे से ही आगे हार्ट फेलियर की तरफ चला जाएगा कि आपके दिल को नुकसान पहुंचाएगा। मेजर एंड इंपॉर्टेंट कॉजेज, अब इसके मेजर और कुछ इंपॉर्टेंट कॉजेज पढ़ लेते हैं। हेयर वी कैन स्टडी लंग्स इश्यूज, यानी कि हम पढ़ते हैं कि फेफड़ों को मुतासर होने के बाद वेजिंग साउंड किस तरह सामने आता है और फेफड़े किस हद तक मुतासर होते हैं तो ये बीमारी हमें लग जाती है। जब आपके फेफड़े मुतासर होते हैं तो उसमें आपको दमा की शिकायत होती है। अ क्रॉनिक कंडीशन दैट कॉजेज स्पम्स, सांस की नालियों में अचानक से खिंचाव पैदा हो जाता है एस्थमा की वजह से, और एस्थमा यानी कि दमे के मरीजों को बहुत ज़्यादा जोर लगाकर सांस लेना पड़ता है, तब जाके हवा उनके फेफड़ों तक पहुंचती है। एंड स्वेलिंग इन योर ब्रोंकाइल ट्यूब्स, और आपकी ब्रोंकाइल ट्यूब्स के अंदर जो है सूजन आ जाती है जिसकी वजह से वो अंदर से सिकुड़ जाती हैं और आपको सांस लेने में मुश्किल होती है। बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें और ये मेरी मेहनत का सिला होगा। मजीद मेजर इंपॉर्टेंट कॉजेज पढ़ लेते हैं। एस्पायरेटिंग, एस्पायरेटिंग क्या है? ब्रीथिंग अ फॉरेन ऑब्जेक्ट और सब्सटेंस इनटू योर लंग्स, यानी जब बाहर से कोई वायरस या बाहर से कोई डस्ट आपके फेफड़ों तक पहुंचती है तो उसकी वजह से मर्ज पैदा होता है। सांस के जरिए किसी खास जर्रे का फेफड़ों में दाखिल हो जाना एस्पायरेटिंग कहलाता है। इस वजह से भी आपके सांस में सीटी बजने की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। एक अगला है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस क्या है? इन्फ्लेमेशन ऑफ द लाइनिंग इनसाइड योर ब्रोंकियल ट्यूब्स, जब आपकी सांस की नालियों में अंदर की तरफ सूजन पैदा होती है तो उसमें अंदर में जो सांस गुजरने की जगह होती है वो महदूद हो जाती है वो सूजन की वजह से, और वो सूजन जो है आपके सांस के अंदर जो है सीटी की आवाज़ पैदा करना शुरू कर देती है। सांस की नालियों की झिल्ली में सोजिश होना, सांस की नाली की सोजिश होना, ये भी एक बड़ी वजह है जब आपके सांस में सीटी बजने की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। और आखिर में जो होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगी वो इन तमाम तर अमराज को सही करके आपके सांस में से सीटी की आवाज़ों को ख़त्म करेंगी, आपके फेफड़ों को बचाएंगी, आपको दमे का मरीज़ होने से बचाएंगी और एक मुकम्मल सेहत फराहम करेंगी। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ब्रोंकोलाइटिस, मोस्ट कॉमन वायरस इन चिल्ड्रन दैट कॉजेज इन्फ्लेमेशन एंड इरीटेशन इन देयर एयरवेज, यानी कि बच्चों के अंदर ये ज़्यादा वायरस पैदा होता है जिसकी वजह से उनकी सांस की नालियों में सूजन आती है और इरीटेशन, रुकावट और घबराहट आती है, उनको सांस लेने में मुश्किल होती है। बच्चों में सांस की तंगी होना, सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होना, ये वायरस उनको सांस लेने में तंगी पैदा करता है। सांस को ज़ोर लगा कर लेना पड़ता है, तो अगर आप ऐसे छोटे बच्चों को देखें तो उनके आपको नथने और सीना चलता हुआ दिखाई देगा। इसको हम आसान टर्म के अंदर सीना चलना भी कहते हैं। तो इस तरीके से जो ये मर्ज बच्चों को मुतासर करता है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज COPD, इन्फ्लेमेशन एंड डैमेज ऑफ द लाइनिंग ऑफ योर ब्रोंकाइल ट्यूब्स मोस्ट कॉमनली फ्रॉम स्मोकिंग सिगरेट्स, यानी कि ये आपकी सांस की नालियों को डैमेज करता है, ख़ास तौर पर उन अफराद को जो सिगरेट का इस्तेमाल करते हैं, और ये उनकी सांस की नालियों में रुकावट पैदा करने की वजह से व्हीजिंग साउंड यानी कि सांस के अंदर सीटी बजने की आवाज़ आती है। ये एक ऐसा मर्ज है जो आपको टीबी की तरफ मुंतकिल कर देता है, यानी कि आप सांस के अंदर अगर सीटी की आवाज़ आ रही है तो ये कोई छोटी बात नहीं है। अगर आप इसको एहतियात के साथ क्योर नहीं करते तो हो सकता है कि आवाज़ आते आते मुसलसल आपको टीबी का मरीज़ भी बना सकती है। इससे फेफड़ों का कैंसर भी हो जाता है और मज़ीद आगे जाके फेफड़ों को मुतासर करती है। इसलिए इस बीमारी को जल्द अज जल्द होम्योपैथिक अद्वियात से इलाज करा लेना चाहिए। सिस्टिक फाइब्रोसिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस क्या है? अ कंडीशन दैट कॉजेज थिक म्यूकस टू ब्लॉक योर एयरवेज एंड मेक ब्रीथिंग डिफ़िकल्ट। ये ज़्यादातर लोगों के साथ मसला है कि जब उनके अंदर बलगम ज़्यादा बनना शुरू होता है और नाक के ज़रिए और हलक के अंदर उन्हें यह बलगम गिरता हुआ महसूस होता है और उनकी सांस की नाली को ब्लॉक करता है, तो इस सूरत हाल के अंदर ये बलगम उनको सांस लेने में दिक्कत पैदा करता है। बहुत सारे बच्चों और बड़ी उम्र के अफराद को बलगम के बहुत ज़्यादा शिकायत रहती है और इस बलगम की वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है। इस मर्ज में सबसे ज़्यादा तंग करने वाली बीमारी बलगम का बनना है, जो मिकदार से ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है। बहुत सारे अफराद बार बार बलगम थूकते रहते हैं और ये वजह बनती है उनके व्हीजिंग साउंड की। तो जहन में रखिएगा, व्हीजिंग साउंड का मतलब है कि आपके जिस्म के अंदर, ख़ास तौर पर सांस की नालियों के अंदर जो है बलगम ज़्यादा मिकदार में बन रहा है
और ये सिस्टिक फाइब्रोसिस का मर्ज है। नमूनिया अमूमन आमतौर पे इट इज़ अ लंग इन्फ्लेमेशन कॉज बाय द वायरस और बैक्टीरिया की वजह से और वायरस की वजह से बच्चों को नमूनिया होता है। दिस ओनली इफेक्ट्स मोस्टली चिल्ड्रन एंड न्यू बॉर्न बेबीज़। यह ज़्यादातर बच्चों को और नए पैदाइशी बच्चों को जो है मुतासर करता है। बच्चों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा तंगी होती है। इसको हम आसान ज़बान में सांस चलना कहते हैं या सीना चलना भी कहते हैं। इस बीमारी में बहुत ज़्यादा सीटी बजती है, यानी नमूनिया का पेशेंट की आवाज़ आप बाकायदा महसूस कर सकते हैं कि वो जब भी सांस लेगा ऐसा बच्चा तो उसको आपको सीटी की आवाज़ महसूस होगी। रेस्पिरेटरी सिंटिशियल वायरस, इट इज़ अ सीजनल लंग्स इन्फेक्शन दैट इज़ कॉमन इन चिल्ड्रन। ये मौसमी इन्फेक्शन है जो बच्चों के अंदर कॉमन होता है। इसको ठंड लगना कहते हैं। ठंडी हवा के चलने से बच्चों को और अक्सर बड़ी उम्र के अफराद को ठंड लग जाती है। ऐसे अफराद के बारे में कहा जाता है इसका सीना कमज़ोर है। तो इस कंडीशन में भी आप इसको इस्तेमाल करेंगे। बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। यह मेरी मेहनत का सिला होगा। उम्मीद करता हूँ इतनी तफसील के साथ इस बीमारी को बयान किया गया है कि अब आप चेहरे पर से ये महसूस कर सकेंगे कि हम इसका इलाज प्रॉपरली कर सकते हैं। इस मर्ज में ख़ास तौर पर सांस की तंगी, बलगम, सीटी बजना, सीना चलना ख़ास होता है। बच्चे ख़ास तौर पर इस मर्ज में बहुत ज़्यादा तंग होते हैं। बड़ी उम्र के अफराद को सांस की तंगी बहुत ज़्यादा तंग करती है। इन तमाम अलामात और वजूहात का बस एक ही इलाज है, वो है होम्योपैथिक अद्वियात। अगर आप इस मर्ज़ का जिनकी अलामात का जिक्र इस वीडियो में हुआ है मुकम्मल और सही इलाज नहीं किया जाए तो ये मर्ज़ ख़तरनाक और जानलेवा शक्ल इख्तियार कर जाता है। फेफड़ों का कैंसर, दमा और टीबी इलाज सिर्फ होम्योपैथिक अद्वियात से ही मुमकिन है। अब मैं आपको वो 3 बेहतरीन होम्योपैथिक अद्वियात बता रहा हूँ जिससे आप इस मर्ज़ का इलाज कर सकते हैं। नंबर 1 आर्सेनिक एल्बम 200 पावर में लेनी है। ब्राइनिया भी 200 पावर में लेनी है। और नंबर 3 रस्टाक्स, उसको भी 200 पावर में लेना है। दवा इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि 10 कतरे 1 घूंट नीम गर्म पानी में डाल के आपने इस्तेमाल करना है। 1 नंबर दवा को सुबह के वक्त, 2 नंबर दवा को दोपहर के वक्त और 3 नंबर दवा को शाम के वक्त आपने इस्तेमाल करना है। 10 कतरे 1 घूंट नीम गर्म पानी में डाल के 6 दिन तक आप इन अद्वियात को मुकम्मल इस्तेमाल करेंगे मुसलसल, और फिर 2 दिन का वक्फा देंगे और उसके बाद दोबारा से 6 दिन के लिए इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर जो अद्वियात पिछली स्लाइड पे बताई गई हैं वो सिर्फ शुरुआती और इब्तदाई मर्ज में काम करती हैं, मतलब ये कि 3 से 4 माह पुराना हो। अगर मर्ज 1 साल या 1 साल से ज़्यादा पुराना हो गया है तो फिर ये अद्वियात काम नहीं करेंगी। पुराने और पेचीदा अमराज के अंदर ज़्यादा ताकत की अद्वियात की ज़रूरत है और 8 से 9 होम्योपैथिक अद्वियात इस्तेमाल कराना पड़ती हैं। ये वो अद्वियात हैं जो आपको पुराने और पेचीदा केसेस में इस्तेमाल करनी होंगी, और इन अद्वियात को हासिल करने के लिए आपको डॉक्टर मुकर्रम से उनके व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करना होगा ताकि अपना मुकम्मल केस बता के मुकम्मल आप अद्वियात हासिल करें। आपका वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। व्हाट्सएप नंबर नीचे स्लाइड पर मौजूद है जहाँ से आप हासिल कर सकते हैं।